भुसावळ शहरात बकरी ईदचा सण मोठ्या उत्साहात साजरा शनिवारी शहरातील सुमारे सतरा ते अठरा हजारापेक्षा जास्त मुस्लिम बांधवांनी ईदगा मैदानांवर एकत्र येत तीस मिनिटांची सामूहिक नमाज अदा केली यानंतर सर्वांनी एकमेकांना ईदच्या शुभेच्छा देत आनंदोत्सव साजरा केला शहरातील खडगा रोडवरील ईदगा मैदानावर शनिवारी सकाळी जवळपास सतरा ते अठरा हजारांपेक्षा जास्त मुस्लिम बांधवांनी सकाळी आठ ते आठ चाळीस या वेळेस नमाज अदा केली खडका रोडवरील या मुख्य ईदगा मैदानावर मौलाना रेहान रजा यांनी नमाज पठन केले त्याचबरोबर जामनेर जुन्या ईदगा येथेही दोन हजाराहून अधिक मुस्लिम बांधवांनी नमाज अदा केली येथे मौलवी मौलाना जुबेर अख्तारी यांनी नमाजचे नेतृत्व केले मुस्लिम बांधवांनी एकमेकांना शुभेच्छा देत सणांचा आनंद केला कोणताही अनुचित प्रकार घडू नये यासाठी पोलिसांचा चोख बंदोबस्त ठेवण्यात आला होता भुसावळ बाजारपेठ पोलीस ठाण्याचे पोलीस निरीक्षक राहुल वाघ यांच्या मार्गदर्शनाखाली पोलीस दल तैनात होते बघत रहा एम एच एकोणवीस न्यूज मुख्य संपादक श्रीकांत वानखेडे सोबत ब्युरो चीफ जोहेब सय्यद जळगाव जिल्हा महाराष्ट्र सबसे पहिले मेरे सब मुस्लिम भाइयों को बकरीद की शुभकामनाएं हमारा जो महाराष्ट्र पुलिस है उसके तरफ से भी शुभकामनाएं और बहुत अच्छा लगा जब मैं बाहर बात कर रहा था तो जलगांव ज़िले में सबसे बड़ा ईदगाह अपना होगा और इस टाइम भी इस साल भी पूरा ईदगाह भरा हुआ था और सब अच्छा इतना अच्छा माहौल देख के बहुत अच्छा लगा और एक बोलना चाहता हूँ कि आज जो सब लोगों ने दस हज़ार लोगों ने पुलिस के लिए जो दुआ की तो मैं सब मुस्लिम भाइयों का शुक्रगुजार हूँ और सबके लिए बकरीद के लिए मेरे तरफ से शुभकामनाएं जय हिंद जय भारत जय महाराष्ट्र रिहम नसूल करी मबाफ फ़ादी नशीर आलमदिल्ला का बेपना एहसान है करोड़ा करोड़ उसका शुक्र है कि आज अल्हम्दुलिल्लाह हमने हमारे शहर बसावल की बड़ी नव ईदगाह पर बड़े अमन और चैन सुकून के साथ ईद अज़हा की नमाज़ तमाम मुसलमानों के साथ मिलकर अदा की अल्लाह का अला खाजवाजल्ला हमारी इस नमाज ईद को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और साथ ही साथ हमारे ईदाजी की नमाज़ अदा करने में हमें हमारे पुलिस प्रशासन का बहुत सपोर्ट रहा ट्रैफिक को लेकर के और दिविर मामला को लेकर के साथ ही साथ नगर पालिका का भी हमें बहुत सपोर्ट सब, सब, रहा तो हम पूरे अहले भ की तरफ से पुलिस प्रशासन का भी और नगर पालिका का भी धन्यवाद करते हैं और उनका भी हम शुक्रिया अदा करते हैं साथ ही साथ मैं आपके चैनलों के ज़रिए से अपने मुस्लिम भाइयों को खसूसियत के साथ ये पैगाम देना चाहता हूँ चूँकि ये अलहमदिल्लाबानी का हमारा त्यौहार है तो हम सबसे ज़्यादा इस चीज़ का ख्याल रखें कि हमारे जात से किसी दूसरे भाई को तकलीफ़ नहीं होना चाहिए जाहिर सी बात है तकलीफ किसी भी चीज़ से हो सकती है हर गंदी चीज़ से इंसान को तकलीफ होती है तो हम अपने घरों में अगर कुर्बानियाँ कर रहे हैं तो बड़े हिफाजत के साथ करें पूरा पर्दे की पाबंदी करें साथ ही साथ कोई ऐसी चीज़ वगैरह रोड वगैरह पर या नालियों में ना डालें जिससे कि हमारे दूसरे भाई को तकलीफ़ हो इसका ख़ास करके ख्याल रखें सब लोग और सफाई का ख्याल रखें जो पुलिस प्रशासन की जानब से जो चीज़ें बताई गई है और आपको जो कुरबानी का मटेरियल वगैरह जो जहाँ पर फेंकने के लिए बोला गया है दम करने का आप वहीं पर जाकर के उसको अपनी ज़िम्मेदारी के साथ में दम करें और उसको वहाँ पर गाड़ करके आए आपके चैनल के जरिए से यही कहना चाहता हूँ